अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स। तो आज दिल किया मटन स्टेक खाने को। फ्रिज को खोला तो मटन पड़ा था, तो मैंने इस तरह से मटन स्टेक के लिए पीसेस बना लिए मटन के। तो इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा बटर लगा लिया, थोड़ा सा मस्टर्ड पेस्ट लगाया, थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा ब्लैक पेपर डालते हुए इन सारे पीसेस को मैंने अच्छे से मसाला लगा लिया। मसाला लगाने के बाद एक ग्रिल पैन लिया, उसके अंदर थोड़ा सा मक्खन डाला और इन पीसेस को बिल्कुल लो फ्लेम पे मटन स्टेक को मैंने अच्छे से फ्राई किया तकरीबन 30 मिनट के लिए। यकीन कीजिए पकने के बाद बहुत ही मज़ेदार से मटन स्टेक रेडी हुए। अगर आप भी मटन स्टेक खाना चाहते हैं तो बिल्कुल इसी रेसिपी को फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।